हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। सो फ्रेंड, आप सब जानते हैं कल एनिमल रिलीज हुआ है। सो कल बहुत अच्छे कलेक्शन हुआ था एंड कल एडवांस बुकिंग भी बहुत अच्छे लिया था। अप्रोक्स 34 करोड़ एडवांस बुकिंग लेकर ओपन हुआ था कल। सो आज डे 2 पे एनिमल ने कितना कलेक्शन कर सकते हैं, कितना एडवांस बुकिंग लिया है, हम इस वीडियो पर डिटेल से बात करूंगा। सो एनिमल ने आज हिंदी 2D वाला वर्जन पे 25.35 करोड़ एडवांस बुकिंग लिया है एंड हिंदी 2D वाला वर्जन पे टिकट सोल्ड आउट किया है 8,75,000 एंड नंबर ऑफ शो 14,398 एंड तेलुगु पे इस मूवी ने आज भी करोड़ पे एडवांस बुकिंग लिया है। सो तेलुगु पे इस मूवी आज डे 2 पे 25.59 करोड़ एडवांस बुकिंग लिया है। टिकट सोल्ड आउट किया है 1,62,000 नंबर ऑफ शो 2,046। तमिल पे इस मूवी ने आज 13 लाख एडवांस बुकिंग लिया है। टिकट सोल्ड आउट किया है 12,600 एंड नंबर ऑफ शो 493। कन्नड़ पे इस मूवी ने डे 2 पे 4,05,000 एडवांस बुकिंग लिया है एंड टिकट सोल्ड आउट किया है 3,435 एंड नंबर ऑफ शो 122। सो मलयालम पे इस मूवी ने आज सिर्फ 410 रुपीज़ एडवांस बुकिंग ली है। 3 टिकट सोल्ड आउट हुआ है एंड नंबर ऑफ शो 17। हिंदी आईमैक्स पे आज बहुत अच्छी एडवांस बुकिंग हुई है। सो आज हिंदी आईमैक्स पे 19.30 लाख की एडवांस बुकिंग हुआ है। सो टिकट सोल्ड आउट किया है 14,695 एंड नंबर ऑफ शो 109। सो आज इस मूवी ने स्टेट वाइड कितना कलेक्शन कर रही है। आंध्र प्रदेश 2.15 करोड़ एडवांस बुकिंग ली है एंड 16% ऑक्यूपेंसी 1,315। सो अरुणाचल प्रदेश 3.77 lakhs advance booking 60% occupancy and 43. So Assam 46.23 lakhs advance booking 33 occupancy and 232. So Bihar 38 lakhs advance booking 31% occupancy 250. So Chhattisgarh 40.19 lakhs advance booking 15% occupancy 405. So Goa 7.89 lakhs advance booking 16% occupancy 70. So Gujarat 2.13 crore advance booking 15% occupancy 2,225. So Haryana 14.74 lakhs advance booking 25% occupancy and 279. So Himachal Pradesh 3.69 lakhs advance booking 11% occupancy and 78. So Jharkhand 27.39 lakhs advance booking 24% occupancy 178. So Karnataka 3.76 crore advance booking 19% occupancy and 1,291. So Kerala 15.36 lakhs advance booking 6% occupancy 252. So Madhya Pradesh 1.02 crore advance booking 22% occupancy and 810. So Maharashtra 5.9 crore advance booking 27% occupancy and 2,434. So Meghalaya 1.91 lakhs advance booking and 17% occupancy and 9 show. Mizoram 12.3 thousand advance booking 22% occupancy and 2 show. Nagaland 4.3 thousand advance booking 0% occupancy 7 show. Odisha 41.53 lakhs advance booking 24% occupancy 374. So Punjab 1.04 crore advance booking 20% occupancy and 882. So Rajasthan 1.2 crore advance booking
26% occupancy, 564 show. Sikkim 1.3 thousand advance booking, 1% occupancy, 3 show. Tamil Nadu 99.42 lakhs advance booking, 15% occupancy, 691 show. Telangana 5.04 crore advance booking, 1289 show. Tripura 3.84 lakhs advance booking, 24% occupancy, 24 show. Uttar Pradesh 1.68 crore advance booking, 22% occupancy, 1045 show. Uttarakhand 33.72 lakhs advance booking, 26% occupancy, 211 show. West Bengal 1.19 crore advance booking and 23% occupancy, 680 show. Delhi 6.36 crore advance booking and 55% occupancy, 1316 show. Jammu and Kashmir 17.98 lakhs advance booking, 49% occupancy, 52 show. सो एनिमल ने टोटल इंडिया से आज कितने एडवांस बुकिंग लिया है? सो आज भी एनिमल बहुत अच्छे एडवांस बुकिंग लिया है। सो आज 28.98 करोड़ एडवांस बुकिंग लिया है। सो आज भी एनिमल ने 1 मिलियन टिकट सोल्ड आउट किया है। सो आज 10,67,000 टिकट सोल्ड आउट किया है। एंड सो एनिमल का आज 17,145 शो है टोटल इंडिया से। सो आज एनिमल हिंदी से 50 करोड़ बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर सकते हैं। एंड इंडिया से टोटल ऑल लैंग्वेज पे एनिमल ने आज 60 करोड़ कर सकते हैं नेट कलेक्शन। सो आज ओवरसीज से भी 30-35 करोड़ कलेक्शन कर सकते हैं। सो आज टोटल वर्ल्ड वाइड एनिमल फिर से 100 करोड़ कर पाएगा मेरे मानना। आपको क्या मानना आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। एंड ऐसी मूवीज रिलेटेड एंड बॉक्स ऑफिस अपडेट आपको मिलने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छे लगा तो एक लाइक कीजिए। ओके, गुड बाय।